इसीलिए वही वीडियो बनाया जाता है कि आदमी जो अपने आप कर सके, इसीलिए अपने मोबाइल में ज़्यादा प्रॉब्लम ना हो, इसीलिए मैं बता रहा हूँ। ऐसे ऐसे एकदम आसान आसान तरीके से बताते हैं कि आप खुद कर सकें। अगर हमारा वीडियो देखते रहिएगा तो आपको नॉलेज तो होती ही रहेगी मोबाइल के बारे में, नहीं तो नहीं। हेलो दोस्तों, ये ओप्पो का A33 मोबाइल है, A33। इसका देखिए, ये बटन नहीं काम कर रही है, इससे आवाज़ भी नहीं आ रहा। देखिए इसमें पूरा गर्दा भरा हुआ है और इसका स्पीकर का आवाज़ बहुत धीमा आ रहा है। ग्राहक ने बताया है, कस्टमर ने, कि 3 कमी है, इसको कैसे ठीक किया जाता है। देखिए डबल क्लिक करने पर जलने लगती है और डबल क्लिक कर दोगे तो बंद हो जाएगी, मतलब स्क्रीन बंद हो जाएगी। देखिए डबल क्लिक करते हैं ये चालू हो जाएगा, डबल क्लिक करेंगे बंद हो जाएगा। ये सिस्टम अंदर में रहता है। ये बटन अगर बंद हो जाएगी, चालू नहीं होगी, ये बटन ख़राब है। और इसका स्पीकर भी ख़राब है, देख लीजिए। को देख के आप अपने मोबाइल में अगर ये प्रॉब्लम हो, गाने की आवाज़ अगर हल्का धीमा आ रही है या आ ही नहीं रही है, कल्ले कल्ले आ रही है, तो इसको जो बता रहे हैं इसको कर लीजिएगा तो आपकी आवाज़ सही हो जाएगी 100%। अगर हल्का फुल्का आ रही है तो देखिए बता रहे हैं, देखिए। और इसको डबल क्लिक करने पे जलता है, अगर डबल क्लिक कर दोगे बुझ जाएगा। ये बटन ख़राब है, कस्टमर ने सिस्टम चालू करके ही रखा हुआ है। इसको भी नया लगाएंगे। देखिए पहले स्पीकर का गाना सुना दे रहे हैं, कितना धीमा आ रही है। देखिए ये जल गया, ये पैटर्न खोल दिए। अब इसका वीडियो गाना चला के दिखा रहे हैं, आपको सुना रहे हैं। देखिए देखिए ये फुल है, इतना तेज़ गाना है। अब इसको कैसे तेज़ करेंगे, इसको बताएंगे। देखिए कितना कितना धीमे गाना गा रहा है। पहले कस्टमर ने बोला था बहुत ज़्यादा तेज़ था, बहुत धीम हो गया है। देखिए इसको कैसे, कोई भी मोबाइल हो, कोई स्पीकर यहाँ लगा रहता है, कोई यहाँ पर लगा रहता है, कोई इस किनारे लगा रहता है, यहाँ पर कैसे ठीक किया जाता है। सबसे पहले इसका ढक्कन खोल ले। देखिए ये ढक्कन खुल जाता है और इसको भी साफ़ कर लें। देखिए पूरा मिट्टी से भरा हुआ है, इसको साफ़ कर ले। अगर इस काम करोगे तो आपकी मोबाइल 100% में 100% आवाज़ तेज़ हो जाएगी। देखिए कोई भी केमिकल मार दीजिए, चाहे पेट्रोल हुआ चाहे केमिकल हुआ। देखिए और इसको देख लेना आर पार दिखाई दे रहा कि नहीं दिखाई दे रहा है। देखिए उसको सुई लेके चौक चौक के मिट्टी हटा देना, काहे मिट्टी पर जाती तो आवाज़ बहुत धीमे आने लगती है। देखिए पूरा आर पार दिखाई दे पड़ रहा है, देख लीजिए। देखिए ऐसे साफ कर लेना इसको भी। देखिए आर पार दिखाई पड़ रहा है, पूरा देख लेना। उसके बाद देख लीजिए, देखिए इसको पूरा अच्छे से साफ़ कर देना। ये इसमें स्पीकर की जाली है। देखिए देखिए इसको उखाड़ भी देना, दूसरा लगती है, या कपड़ा लगा लेना काट के। देखिए इसको उखाड़ दिए हैं। अब कितना तेज़ आवाज़ आती है, आप सबके सुना दे रहे हैं। देखिए देखिए अब गाना था, सुनिए। देखिए देखिए एकदम बढ़िया आवाज़ आ रही है। इसको मूल लेंगे तो आए। देखिए एकदम ये सही हो गया है। अब ऐसे ही ऊपर वाला साफ़ कर लेते हैं। साफ़ कर लोगे तो आपका स्पीकर चलने लगेगा, अगर हल्का फुल्का प्रॉब्लम आ रही है तो। अगर एकदम से नहीं चल रहा तो उसका प्रॉब्लम अलग है। तो आपके इस कंडीशन में अगर एकदम से नहीं चल रहा है तो दूसरा ही लगाना पड़ेगा। देखिए एक सुई के माध्यम से आप कर सकते हो। अगर आपके पास एक सुई हो, आप हल्का हल्का दबाना, ज़्यादा तेज़ नहीं। देखिए ये भी एकदम साफ़ हो गया है, देख लीजिए।
देखिए पूरा एकदम छेद इसमें आर पार नज़र आ रहा है, देख लीजिए। ऐसे भी साफ़ कर लीजिएगा, आपका ये सही हो जाएगा स्पीकर आने वाला और जाने वाला। और देखिए इसको कैसे बनाते हैं, ये बटन को देखते रहिए। सबसे पहले इसका नट खोलते हैं। देखिए ये 2 बना दिए हैं, हम तीसरा बनाने जा रहे हैं। इसका पूरा नट बोल्ट खोल लीजिए आप। देखिए दोस्तों, ये बटन काम नहीं कर रही थी, इसको बना दिए, काम करने लगा। ये बटन बनाते समय इसीलिए नहीं दिखाया, कहें वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी तो मज़ा नहीं आएगा, दूसरे वीडियो में बता के दिखाएंगे। और ये बटन का मामला एक वीडियो और हमारा पड़ा है, उसको जाके देख सकते हो कैसे बनाया जाता है, वैसे बना के इसमें लगाए हुए हैं। चलो ठीक है, वीडियो में बता दिए माइक कैसे चेंज होता है, स्पीकर कैसे साफ़ किया जाता है, बटन भी बनाए हुए हैं, जाके देख लेना। नहीं तो अगले चक्कर में केवल एक ही पार्ट के बनाएंगे, यही बढ़िया के बनाएंगे कि आप समझ सकते हो कैसे लगाया जाता है कैसे नहीं। वीडियो लंबी होने के कारण इसीलिए उसको नहीं दिखाया। देखिए बराबर ये काम कर रहा है, देखिए आप सबके सामने। और ये स्पीकर आप खुद साफ़ कर सकते हो, इसीलिए मैंने बता दिया। ये वाले कर सकते हो लेकिन टाइम लगेगा सीखने में। चलो ठीक है, वीडियो में बस इतना ही। नट बोल्ट कस लेते हैं। देखिए नट बोल्ट लग चुका है, ये पूरा एकदम ओके हो चुकी है। देखा देखा एकदम 100 पे है, एकदम ठीक है। देखिए एकदम आवाज़ एकदम कंपनी की तरह हो गई है। अगर अब आपके मोबाइल में ऐसा प्रॉब्लम आए तो आप खुद से ठीक कर सकते हो। देखिए पूरा एकदम सही हो गया है, एकदम इसका माइक और स्पीकर एकदम पूरा सही हो गया है। ऐसे कर लेना तो आपका मोबाइल ठीक हो जाएगा। अगर कोई भी प्रॉब्लम हो तो हमको कमेंट करके बता सकते हो, या कोई भी मोबाइल की जानकारी हो तो हमको कमेंट कर दीजिए, हम उसका कमेंट देखेंगे तो बना देंगे वीडियो कि किस माध्यम से सही होगा। चलो ठीक है, वीडियो में बस इतना ही। अब मिलते हैं अगले वीडियो में कोई नई प्रॉब्लम के साथ। चलो ठीक है, वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक लिए बाय। जय हिंद, जय भारत।